अपना करियर अपनी गांड मार रहा है, स्कूल में किया हुआ हर बकचोदी याद आ रहा है, पीछे बैठ के आगे वालों को ट्रोल करना है, असेंबली में खजवाते हुए लंड को कंट्रोल करना। हाँ, हम डेली स्कूल जाते थे, वहां से कुछ सीख के आते थे, टॉयलेट में एक्स के नाम के पीछे मादर चौदह लिख के आते थे। 10th में आया तो सर रिप्रोडक्शन पढ़ा रहे थे, अब उन्हें कौन बताए, हम 2 साल पहले से हिला रहे थे। टीचर के गुस्से में प्यार नजर आता था, न्यूटन का लॉ हमें लौड़ा समझ आता था। अपने दिल को मोहब्बत की चिंगारी में जलाया है, स्कूल में एक लड़की से हमने दिल लगाया है, छोटी सी उम्र में दिल बड़ा हो जाता था, क्रश से पेंसिल मांगो तो लौड़ा खड़ा हो जाता था। हम में से ना कोई टॉपर ना बैक बेंचर में आता था, हम वहां बैठते थे जहां से क्रश का चेहरा नजर आता था। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के अलावा हमने एक और कोर्स किया, फटती हुई गांड लेकर क्रश को ऊपर पुश किया। फिर उसके साथ अपनी स्कूल लाइफ जिया करते थे, काट के ना चली जाए इसलिए उसका नोट्स कंप्लीट किया करते थे। आज जो सारे लम्हे याद आ रहे हैं, स्कूल के सभी दोस्त करियर से गांड मरा रहे हैं, तो उनसे मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि अपनी दोस्ती को दफनाया जो जमीन उस जमीन को खोद देंगे, अपनी दोस्ती को दफनाया जो जमीन उस जमीन को खोद देंगे, और डेली बात करते रहा करो भोसड़ी वालों, नहीं तो यही पटक के चोद देंगे।